Welcome guys, a very good morning to you, and we are back with a new chapter for JEE Sprint 2.0. So today we are going to cover Gravitation and SHM. These are the two chapters that we will be focusing upon. And before we start delving into these topics, let me first introduce myself. My name is Vikas Agarwal, and I have done BTech in Aerospace Engineering from IIT Kharagpur in the year 2008. Since then, I have been teaching for IIT JEE. And I've taught many students like yourself, and I've helped them to crack JEE and get admissions to NITs and IITs. All right, and hopefully many of you are going to be in NITs and IITs very soon. All right, so with that point, let's get started. I'll tell you the structure of this class. Today, what I've done, I have collected few problems, all right, which are which will cover the entire topics, like which will cover the gist of these two topics. And at the same time, we can expect problems similar to this to be coming in the examination. All right. So we'll start with some easy problems. So I'll not make you feel uncomfortable right in the beginning. So we'll start some easy problems. And then towards the end, we are going to see some really good problems. All right. Some of my favorite problems that help you understand the topic. And at the same time, they enrich you. All right. So let's get started already. So first question, I want you to read this question and have a go at it. So the question says, the acceleration due to gravity at Earth is G, mass of Earth is 80 times that of Moon, radius of Earth is 4 times that of Moon, and the value of G at the surface of Moon is. Now, इस question में note करने वाली बात ये है कि इस question में Earth और Moon के masses का relation given है, Earth और Moon के radius का relation given है, और G में relation हमें find out करना है, ठीक है? तो इन questions को इस तरह के जो questions इस तरह के होते हैं, मतलब questions similar to these, how do we attack these questions? We first try to figure out a formula in which the given quantities are related. For example, अगर जैसे इस question को हम attempt करते हैं, हमें G को relate करना है, so I am looking for an expression of G in which mass is there, in which radius is there. Actually, it's quite easy expression. You all know that G at the surface of a planet can be written as G into M by R square. Alright, यहाँ पे M हो गया planet का mass, R हो गया planet का radius, ठीक है? So अगर ये values Earth के लिए है, ठीक है? If this is acceleration due to gravity at surface of Earth, this is mass of Earth and this is radius of Earth, then for Moon what we are going to write, ठीक है? Moon का mass, we have been told that mass of Moon is mass of Earth is 80 times the mass of Moon. ठीक है, तो इसका ये मतलब हुआ कि मास ऑफ मून में हमें m by 80, am I correct? सही है, मास ऑफ मून सब्सटीट्यूट करना था यहां पर. ऑलराइट, सिमिलरली अब हमें यहां पर रेडियस ऑफ मून को सब्सटीट्यूट करना है. वी विश टू सब्सटीट्यूट रेडियस ऑफ मून. वी हैव बीन टोल्ड दैट रेडियस ऑफ अर्थ इज 4 टाइम्स द रेडियस ऑफ मून, व्हिच मींस कि रेडियस ऑफ मून इज 1/4 टाइम्स द रेडियस ऑफ अर्थ. R represents the radius of Earth, so we can write R by 4 square. ठीक है, when we solve this, we are going to get, सही है, and apart from these, we are going to get some numbers also. वो numbers, 16 by 80. Alright, so this is what? G at Earth, this number is 1 by 5, so we can write G by 5. The correct option would be C option, I believe, G by 5. Alright, I hope this was quite an easy problem. So how do we attack these problems? Well, you will get problems similar to this. The idea is to get an expression in which the given quantities are related. Apart from the given quantities, everything else should be a constant. Alright, so we attack these questions like this. I hope you are getting it. Shall we move on? Okay, this was an easy problem. Let's go to the next. Let's see. The answer is C. We've seen. Let's move ahead. Again, this is a very easy problem, not a very difficult one. I want you to have a look at it. The question says, what is the work done in placing 3 identical particles? Now, once it says identicals, we are aware that inke mass same hai, theek hai? At the vertices of an equilateral triangle of side L, picking them from last impression one another, a very easy question, a damn easy question. You know, just that we had to revise the concept, so I included this particular problem in this session. So let's see, let's have a look at it. The question says that the particles were separated by large distance initially. Now, what does this mean? This means that initially the particles were not interacting with each other because they were separated by large distance, which means that initial interaction energy would be zero.
And this is true for the entire system. Like in our system, we have three particles. ठीक है, और जब भी हम इंट्रैक्शन एनर्जी लिखने की कोशिश करते हैं तो सिस्टम में जितने भी पार्टिकल्स या ऑब्जेक्ट्स होते हैं उन सब की पेयर वाइज इंट्रैक्शन एनर्जी लिखकर सारे पेयर्स का सम कर देते हैं, इससे पूरे सिस्टम की इंट्रैक्शन एनर्जी आ जाती है, सही है। तो अभी जो प्रेजेंट केस है, इस प्रेजेंट केस में तीन पार्टिकल्स हैं, तीन पार्टिकल्स में हाउ मेनी पेयर्स आर वी गोइंग टू गेट, कम ऑन, तीन पार्टिकल्स में हाउ मेनी पेयर्स, सो 3C2 इज 3, सो 3 पेयर्स वी आर गोइंग टू गेट, बट इनिशियली ईच पेयर इज सेपरेटेड बाय लार्ज डिस्टेंस, सो interaction energy of each pair is zero, so interaction energy of the system as a whole is zero. Finally, the particles are present at the vertices of an equilateral triangle. This means that whichever pair you consider, jaise three particles hain, 1, 2, 3, ab chaho tum 1 aur 2 ki pairing karo, chaho to 2 aur 3 ki pairing karo, chaho to 1 aur 3 ki pairing karo, kisi bhi particles ko pick karke tum pair form karo, sare pairs mein jo separation hai wo to same rahega aur wo same value triangle ki साइड के इक्वल होगी, ठीक है। तो यानी कि हम फाइनल स्टेट में इंट्रैक्शन एनर्जी लिखने की पोजीशन में है, इनिशियल स्टेट में भी हम इंट्रैक्शन एनर्जी लिखने की पोजीशन में है, वो जीरो है। तो इससे अब हम निकाल सकते हैं, जैसे वर्क डन इन प्लेसिंग थ्री आइडेंटिकल पार्टिकल्स ईच ऑफ मास एम, ये हमें निकालना है। लेट्स सी हाउ वी आर गोइंग टू डू इट, ठीक है। प्रोसेस आई थिंक आई हैव मेड इट प्रीटी क्लियर, वी हैव टू राइट वर्क डन बाय एक्सटर्नल एजेंट, ठीक है, एंड व्हेन काइनेटिक एनर्जीज आर नॉट इन्वॉल्व्ड और व्हेन इट इज गिवन दैट द चेंज इन काइनेटिक एनर्जी इज जीरो और व्हेन इट इज क्लियर दैट द इनिशियल काइनेटिक एनर्जी इज जीरो एंड द फाइनल काइनेटिक एनर्जी इज आल्सो जीरो, इन दैट केस वी कैन राइट वर्क डन बाय एक्सटर्नल एजेंट एज यूएफ माइनस यूआई, एम आई करेक्ट? यूएफ कैसे निकालना है, अब हम यूएफ निकालने पर फोकस करते हैं, ठीक है। लेट्स मूव ऑन टू द नेक्स्ट पेज, यहां पर स्पेस थोड़ा कम लग रहा है, सो लेट्स मूव ऑन टू द नेक्स्ट पेज टू हैव सम स्पेस। सो हमको लिखना है, सही है, यूएफ लिखने के लिए मैं फाइनल फिगर ड्रॉ करता हूं, सही है, ठीक है। So UF would be minus G M1 M2, दोनों सेम है, L सारे पेयर्स की सेम है, तीन पेयर्स है, ये हो गई UI 0, आंसर आ गया, यस और नो, आंसर इज माइनस 3 GM square by L, pretty easy. Let's move on to the next. I hope ये दोनों problems तुम लोगों को clear थी, ठीक है? I believe so. Let's move on to the next now. This is a tricky one, ठीक है? Try करो इसे. Solid sphere of uniform density of and radius 4 meter is located with its center at the origin O of coordinates. Fine. Two spheres of equal radius 1 meter with centers at minus 200 and 200 respectively are taken out. Okay. Leaving behind a spherical cavity, fine. The mass of each sphere taken out is m and mass of bigger sphere of the cavity is 64 m. Potential at origin is, you know what? जब तक मैंने ये नहीं पढ़ा था कि masses given है, ये problem मुझे बहुत difficult लग रही थी. Actually बहुत difficult नहीं लग रही थी, but एक step मुझे ज़्यादा करना पड़ेगा ऐसा लग रहा था, क्योंकि masses का relation फिर हमें निकालना पड़ता volumes को notice करके, ठीक है? जैसे 4 meter radius का volume कितना था? उसमें से जो हमने पार्ट्स रिमूव कर लिए उसका वॉल्यूम माइनस करते, अब जो वॉल्यूम बच गया उस वॉल्यूम की वजह से मास निकालते हैं हम, डेंसिटी को यूज करते, इस तरह से हमें मासेस को रिलेट करना पड़ता, पर सिंस मास गिवन है, नाउ दिस क्वेश्चन इज वेरी इजी, ठीक है। लेट्स सी व्हाट दिस क्वेश्चन वांट्स अस टू डू, आई होप यू हैव ग्रास्प्ड द क्वेश्चन, यू आर क्लियर अबाउट दिस सिचुएशन, सो लेट्स ड्रॉ फिगर टू अंडरस्टैंड व्हाट इज हैपनिंग, ठीक है। सो सिचुएशन इज समवॉट लाइक दिस, let's say this is the coordinate system, ठीक है, so this is a bigger sphere of radius 4 meter, ठीक है। अब इसका radius, if radius is 4 meter, we can expect 1, 2, 3 and 4 like this, ठीक है। यहां पे center है उस part का जिसको हमने remove कर लिया and this is the removed portion, similarly यहां पे भी एक removed portion होगा, so this is the leftover part, ये leftover part हो गया, ठीक है, दिस इज द लेफ्ट ओवर पार्ट, ठीक है। वी आर रिक्वायर्ड टू राइट पोटेंशियल एट द ओरिजिन, कैसे करेंगे?
इसमें देखो जो ट्रिक है या जो नॉलेज हमको होनी चाहिए वो ये होनी चाहिए कि एक सॉलिड स्फेयर, एक यूनिफॉर्म सॉलिड स्फेयर जिसका मान लो हमें मास पता हो, रेडियस पता हो, इसके सेंटर पे जो पोटेंशियल होता है इसका फॉर्मूला याद है आप लोगों को, होना चाहिए, यू आर अबाउट टू गिव द एग्जाम सो होना चाहिए. द फॉर्मूला इज -3/2 जी एम बाय आर. सो दिस इज द एक्सप्रेशन एंड दिस इज व्हाट वी आर गोइंग टू यूज. अप्रोच क्या रहेगी हमारी, अप्रोच जो हमारी रहेगी, आई विल अज्यूम कि यहां पर वो मास अभी भी प्रेजेंट है जिनको हमने रिमूव कर लिया था. ठीक है, वी विल अज्यूम दैट दैट मास इज स्टिल प्रेजेंट हियर. सो फर्स्ट वी आर गोइंग टू फाइंड आउट द पोटेंशियल एट द सेंटर ड्यू टू द एंटायर मास. ठीक है, एंड देन वी आर गोइंग टू सब्ट्रैक्ट द कंट्रीब्यूशन ऑफ दीज टू स्फेयर्स. ठीक है, नोटिस दिस दैट ओरिजिन इज द सेंटर फॉर द बिगर स्फेयर. ऑलराइट, एंड फॉर दीज कैविटीज जो रिमूव्ड आउट पार्ट्स है उनके लिए ओरिजिन एक आउटर पॉइंट है. ठीक है, सो लेट्स सी हम क्या करने वाले हैं. पहले मैं सेंटर पे लिख रहा हूं पूरे स्फेयर की वजह से, सो दैट शुड बी -3/2 इंटू जी इंटू 64 m. ठीक है, रिमेंबर दैट द टोटल मास वाज 64 डिवाइडेड बाय आर, ये हो गया. इसमें से अब हम माइनस कर देते हैं दोनों रिमूव्ड पोर्शंस का कंट्रीब्यूशन, वो होगा -gm बाय इसके सेंटर से ओरिजिन का जो डिस्टेंस हुआ 2 हो जाएगा, वो यहां पे आर की जगह 4 आ जाएगा. ठीक है, लिख देता हूं मैं 4 लिख देते हैं, यहां पे 2 आ जाएगा और इसको डबल और कर देंगे. ठीक है, सो वंस वी डू दीज कैलकुलेशंस, जैसे यहां से कितना हुआ, ये हो जाएगा 8 24, ये -24 हो जाएगा और तो यहां पे आ रहा है -23 gm. दिस इज व्हाट वी विल गेट. ऑलराइट, लेट्स हैव अ लुक एट द आंसर नाउ. सो आंसर इज ए, फाइन, परफेक्ट. आई होप यहां तक क्लियर है. ठीक है, शैल वी मूव अहेड, थोड़ा सा स्पेस बढ़ाते हैं बिकॉज क्वेश्चंस थोड़े से और हैं मेरे पास, ज्यादा हैं थोड़े से. क्लासिक क्वेश्चन, ग्रेट क्वेश्चन, वन ऑफ माय फेवरेट क्वेश्चन. जस्ट हैव अ लुक एट दिस, मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट्स गेट स्टम्प्ड इन दिस क्वेश्चन, क्या होता है लेट्स फिगर आउट. ठीक है, क्वेश्चन पढ़ते हैं. मास एम इज ड्रॉप फ्रॉम अ हाइट एच विच इज इक्वल टू 4 आर. ठीक है, फ्रॉम रेस्ट फाइंड वी व्हेन वी इक्वल एच इज इक्वल टू आर. ठीक है, मतलब क्वेश्चन की स्टेटमेंट बहुत ही सिंपल है, हमने किसी हाइट से एक पार्टिकल को रिलीज कर दिया है, वो किसी पर्टिकुलर हाइट पे पहुंच गया है और जब वो पहुंच गया है तो उसकी स्पीड कितनी होगी ये हमसे पूछा गया है. ठीक है, जस्ट चेक दिस अप्रोच, टेल मी वेदर इट्स करेक्ट और नॉट. ठीक है, मतलब क्वेश्चन तो मुझे बहुत ही इजी लग रहा है, इट्स टू इजी टू बी डन. व्हाई, क्योंकि हमने काइनेमेटिक्स में या 1D मोशन में वी हैव स्टडीड कि अगर एच हाइट से किसी पार्टिकल को रिलीज कर दो, ठीक है, देन आफ्टर फॉलिंग थ्रू आई हाइट एच द स्पीड ऑफ द पार्टिकल बिकम्स √2gh. ऑलराइट, सो अकॉर्डिंग टू दैट स्पीड शुड बी रिटन एज √2g एंड द हाइट फॉलन. अगर रेस्ट से पार्टिकल गिरता है तो यहां पे हाइट फॉलन कितनी हो गई, 4r माइनस r, 3r लिख देता हूं मैं. सो वी शुड गेट 3gr और आई कैन सी दिस इज एन इन एन ऑप्शन 2. शुड आई टिक दैट, हाउ मेनी ऑफ यू बिलीव दैट दिस इज द सॉल्यूशन. वेल एक्चुअली दिस इज द इनकरेक्ट अप्रोच, दिस इज द ट्रिकी अप्रोच. लाइक दिस ऑप्शन हैज बीन गिवन टू एक्चुअली ट्रिक यू इन टू चूजिंग द रॉन्ग ऑप्शन. ऑलराइट, ये क्वेश्चन इस तरह से नहीं कर सकते. अब सवाल ये है कि व्हाट इज रॉन्ग इन दिस. वी हैव लर्न्ड इन काइनेमेटिक्स दैट व्हेन वी रिलीज अ पार्टिकल फ्रॉम रेस्ट आफ्टर फॉलिंग थ्रू अ हाइट एच इट एक्वायर्स अ स्पीड ऑफ √2gh. ठीक है, कहां से आता है ये, वी स्क्वायर इक्वल टू यू स्क्वायर प्लस 2gh का सिंपल सा एप्लीकेशन है. ठीक है, सो व्हाट इज रॉन्ग इन दिस अप्रोच. नाउ द इनकरेक्ट थिंग इज राइट नाउ द हाइट विथ विच यू आर डीलिंग इज इट्स मोर देन द रेडियस ऑफ द अर्थ एंड एक्चुअली इट्स लाइक 4r से r पे आ गए. सो इतनी वेरिएशन, मतलब हाइट इतनी ज्यादा हो अगर, तो g को हम कॉन्स्टेंट की तरह ट्रीट नहीं कर सकते. द वैल्यू ऑफ एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी एट दिस पॉइंट विल बी क्वाइट डिफरेंट एज कंपेयर टू द वैल्यू ऑफ एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी एट दिस पॉइंट. वेर एज इन काइनेमेटिक्स इन 1D मोशन वी अज्यूम दैट स्मॉल g इज अ कॉन्स्टेंट वैल्यू. ऑलराइट, सो देयर इज एन कॉन्सेप्चुअल मिस्टेक हियर. So this can't be done. What we have to do, we have to use the energy equation in this case to get the answer. How it will be done, I'll show you. Let's get some space. So how it is to be done? This is Earth. Initial height was 5r. 4r surface se thi, to center se 5r ho gayi. Theek hai? And finally, when particle is somewhere here, then the distance from the center of Earth is 2r. Final height was r. So distance from center will become 2r. At this point the particle was also having some speed, let's say v.
Alright, so what I'm going to write, this is the initial situation, this is the final situation. So I'm going to write U initial plus K initial is equals to U final plus K final. So that will be the method to solve this particular question. Alright, let's do it. U initial would be minus GM, so I'll write small m by 5R. This is U initial. K initial is 0. Okay, U final would be minus GMM by 2R plus half MV square. So yeah, isko hum solve karenge, we'll get the result. Okay, I think you can solve it in your, on your own. So I'm leaving it. So once we solve this, we are going to get the answer. And the answer would be whatever, like B is coming. You can solve that equation, you can check, B will be the answer. Alright, so let's move ahead now. जहाँ तक आ रहा समझ में, I hope तुम लोगों को समझ में आ रहा है. Can I have some responses please? You can write it on chat, how are you feeling as of now? And good questions, better questions, hard questions, more relevant questions coming up. Let's move ahead. So, again a question on gravitation. This time we are delving into the satellite theory. An artificial satellite is moving in a circular orbit around the Earth, has a total kinetic energy E naught. It's per- my God, that's a damn easy question. Have a look at it. Damn easy, but at the same time, it can find you unaware, it can catch you off guard. So be very careful in this. The question says that the total energy is E naught, and we have been asked only the potential energy. So how do we do this question? Now the trick here is to remember the result that the total energy of orbiting satellite is minus GMM by 2R. This is how we write total energy. All right. The potential energy, if I may write it as U, the potential energy is minus GMM by R. We are not required to write the kinetic energy in this particular question, but just for the sake of completion, let me write it. Kinetic energy is GMM by 2R. Once we substitute the value of orbital speed and then we calculate half mv square, this is what we get. So from here we can see that the total energy is actually half of potential energy. Alright, and magnitude wise, like these two, the magnitude of these two is same as kinetic energy. Alright, so as far as the relation between these two is concerned, we can see that if total energy is E naught, then potential energy would be 2 E naught. Yes or no? Total energy, this E naught includes the sign also. So you don't have to include a minus sign. Actually, negative option A ki hai, so that's actually convenient for us. So answer should be C. Let's see. There we go. Sahi hai? Aa raha samajh mein? Aage badhe? Comfortable? Let's see. Again a question on satellite. Question says, orbital velocity of an artificial satellite in a circular orbit of Earth's surface is V. For a satellite orbiting at an altitude of half the Earth's radius of... Again, dekho, ye question bahut difficult nahi hai. You just have to be careful in these questions. ठीक है, ये क्वेश्चंस कुछ चीजों को रिलेट करते हैं. कई बार हमको हाइट देने की जगह, मतलब रेडियस देने की जगह हाइट ऑफ ऑर्बिट दे दी जाती है, एंड वी हैव टू मेक श्योर दैट वी कैलकुलेट द रेडियस ऑफ ऑर्बिट बाय एडिंग द अर्थ रेडियस. ठीक है, लेट्स सी व्हाट दिस क्वेश्चन सेज. ऑर्बिटल वेलोसिटी इज वी एंड नाउ वी हैव बीन आस्क्ड ऑर्बिटल वेलोसिटी फॉर अ सैटेलाइट विच इज जस्ट अबव द अर्थ सर्फेस. फॉर अ सैटेलाइट विच इज जस्ट अबव द अर्थ सर्फेस द रेडियस ऑफ द ऑर्बिट कैन बी अज्यूम टू बी द सेम एज द रेडियस ऑफ अर्थ. सो दैट पार्ट, सो we can write V as, have a look, jo given V hai, we can write it as root of GM by R, where M is the mass of Earth and R is the radius of the Earth. Now we have been asked the orbital speed when the altitude is half of Earth's radius. Okay, now understand this, if this is Earth, this is R, altitude is given to be R by 2, so the radius becomes R plus R by 2, so this becomes 3R by 2. So orbital speed should be root of GM by radius, which is 3R by 2. Bahut hi easy. Check kar lo. Sahi hai? Dekho, questions isi tarah ke aayenge. Matlab, is tarah ke hi aayenge jo 2 ya 3 minute mein solve ho jaye. Isse bahut zyada difficult level. Agar aana hai, to wo advanced mein aayega. Alright. So be confident, these are very easy questions. These are actually questions that require your attention and your knowledge. ठीक है, knowledge I'm sure that you are very comfortable now. ठीक है, बस तुम्हें panic नहीं करना है, confidence lose नहीं करना है. Exam में comfortable रहो, question पे focus करो.
ना एक्साइटेड हो इजी क्वेश्चन देखकर, एक्साइटेड होने से भी केयरलेस मिस्टेक्स हो जाती हैं, और ना घबराओ, एग्जामिनेशन प्रेशर भी लेने की जरूरत नहीं है, उससे भी हमारी जो कंसंट्रेशन है वो डिस्टर्ब होती है एंड वी बिकम प्रोन टू केयरलेस मिस्टेक्स. सो मेक श्योर दैट यू आर अवॉइडिंग बोथ द सिचुएशंस. ओके, ऑलराइट, ध्यान बहुत हो गया, लेट्स मूव टू द नेक्स्ट क्वेश्चन. सो दिस वाज स्पेस फॉर सॉल्यूशन, द आंसर दैट वी आर गेटिंग इज सी व्हिच यू हैव ऑलरेडी ऑब्टेन्ड. लेट्स मूव ऑन टू द नेक्स्ट क्वेश्चन. ओके, you know this is one of my favorite questions. If I give this question in a class of 100 students, more than 90 will stump on it. All right, I'm giving you an opportunity to attempt this question. I want you to select an answer before I comment anything. So let's have a look. A particle is projected from the surface of the earth with a speed that is half of the escape velocity. Very good. From the surface of the earth, so particle is not going to escape because we are giving a speed which is half the escape velocity, so particle is going to return to earth. All right, and in a direction that makes angle 5 with the horizontal. Okay, ignore the effect of atmosphere, that's fine, we always do that. At maximum height, we have been given the value of cos phi also, and the value suggests that phi is neither 0. 0 would have been meant ki humne ekdam surface, earth ke surface ke parallel throw kar diya hai, so we are not doing that. And we are very sure that phi is not 90 degree, because in that case cos phi would have been 0. So we haven't thrown it vertically upwards. Theek hai, ball ko humne vertically upar nahi fekha hai, हॉरिजॉन्टली नहीं फेंका है, किसी एंगल पे तो फेंका है, उसका कॉस हमें गिवन है, जरूरत पड़ेगी तो यूज करेंगे. लेट्स सी, ठीक है, आई एम वेटिंग नाउ, ठीक है, कुछ भी बोल रहा हूं मैं, बट आई एम वेटिंग फॉर यू टू रीड द ऑप्शंस, टू कमिट टू वन ऑफ द ऑप्शंस, ठीक है, अपना आंसर मार्क करो, देन वी आर गोइंग टू मूव अहेड. ठीक है, यू कैन गिव मी योर रिप्लाईज इन द चैट, टेल मी वॉट यू आर रिप्लाइंग, वॉट डू यू बिलीव शुड बी द करेक्ट ऑप्शन. ठीक है, दिस इज वन ऑफ माई फेवरेट क्वेश्चन. The such questions teach you also, like if you get this wrong for one time, I'm very sure you will not get it wrong for the next time, because you will remember this question. Okay, let's see kya hai iske andar aisa. Okay, I'm reading out the options, huh? Just tell me if you agree with this. Kinetic energy of the particle is zero. At maximum height, kinetic energy of the particle is zero. Karte hai kya apan aisa? Upar uchala, highest point pe velocity zero. Hona chahiye ki option correct. मैं कुछ नहीं कह रहा हूँ, यू हैव टू डिसाइड, आई विल कमेंट लेटर ऑन, फर्स्ट यू हैव टू कमिट टू एन आंसर. ओके, ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी ऑफ पार्टिकल इज मैक्सिमम. मैक्सिमम हाइट पे तो हम ये भी कहते हैं कि ग्रेविटेशनल एनर्जी या पोटेंशियल एनर्जी मैक्सिमम हो जाएगी. बी सही लग रहा है क्या? आगे बढ़ते हैं. एंगुलर मोमेंटम इज मोर एज कंपेयर टू द वैल्यू जस्ट आफ्टर प्रोजेक्शन. यू हैव टू डिसाइड, राइट? The particle follows a parabolic path. Actually, I think this is not even a question of gravitation. I think I have wrongly taken it here. It should be in projectile motion, right? Isn't it? It should be covered in projectile motion. Ek particle hai, throw kar rahe hai, horizontal se kisi speed pe ja raha hai, maximum height puchhiye, maximum height ka formula use kar do na yaar, itna isme dimag kya lagana hai. Projectile mein humne maximum height ka formula padha hai. Wo formula hota hai u square sin square theta by 2g, hai na? Aisa kuch formula hota hai. सीधे सीधे लगा क्यों नहीं लेते उसे? कॉस फाई गिवन है तो साइन फाई निकल ही आएगा, यू गिवन है स्केप स्पीड का आधा, तो यू स्क्वायर साइन स्क्वायर थीटा बाय टू जी. जी कौन सा यूज करें? अर्थ की सरफेस वाला यूज कर लो, है आ जाना चाहिए आंसर. मतलब अगर मैक्सिमम हाइट निकालने को बोलते हैं तो हम कर देते ये. देखते हैं, ऐसा नहीं करेंगे. ठीक है, क्या हो रहा है इस क्वेश्चन के अंदर? लेट मी टेल यू व्हाई दिस क्वेश्चन इज सो इंटरेस्टिंग. फर्स्ट ऑफ ऑल, यू शुड अंडरस्टैंड दैट द स्पीड दैट हैज बीन गिवन इन दिस क्वेश्चन इज द एस्केप स्पीड. ठीक है, नाउ दिस नॉट द एस्केप स्पीड, आई एम सॉरी, इट्स द हाफ ऑफ एस्केप स्पीड, बट सिंस इट इज अ फैक्टर ऑफ एस्केप स्पीड एंड अ गुड फैक्टर, इन फैक्ट 0.5 टाइम्स है. सो द पार्टिकल इज गोइंग टू गो वेरी हाई, इट इज गोइंग टू गो सो हाई दैट वी कैन नॉट अज्यूम दैट एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी इज नॉट चेंजिंग. सो दिस क्वेश्चन इज डेफिनेटली नॉट ऑफ प्रोजेक्टाइल मोशन, बिकॉज व्हेन वी हैव स्टडीड प्रोजेक्टाइल मोशन, हमने ये एक अजम्पशन लगा रखा था कि जी रिमेन्स कॉन्स्टेंट. ठीक है, तो ये बात तभी ट्रू है जब पार्टिकल को हम छोटी स्पीड से थ्रो करें, कम स्पीड से थ्रो करें. ठीक है, जो प्रोजेक्टाइल मोशन में जो हम क्वेश्चन करते हैं उनमें स्पीड कौन सी होती है, कितनी होती है, उन क्वेश्चन पे स्पीड हम लेते हैं 30 मीटर पर सेकेंड, 40 मीटर पर सेकेंड, 50 मीटर पर सेकेंड, समथिंग ऑफ द सॉर्ट. ठीक है, जबकि एस्केप स्पीड फ्रॉम सर्फेस ऑफ अर्थ दैट्स 11.2 किलोमीटर पर सेकेंड, मतलब क्लोज टू 11.2 किलोमीटर पर सेकेंड. सो दैट कंपेयर टू एस्केप स्पीड, द स्पीड्स दैट वी गिव इन क्वेश्चन बेस्ड ऑन प्रोजेक्टाइल मोशन, those speeds are very low, so we don't have to consider the change in g, like the height the particle attains in those questions is not so significant that we have to consider the variation in g, so we don't do it. But as of now in this question, what is happening now,
बहुत हो गया माहौल बनाना, आते हैं जिस्ट पे आते हैं। ये अर्थ है, इस जगह से मान लेते हैं हमने थ्रो करा है, ठीक है। अब एक क्वेश्चन ना मेरी पूछने की इच्छा हो रही है, वैसे आई एक्सपेक्ट कि तुम लोग बहुत सारे लोग इसमें आंसर कर देंगे, बट समहाउ व्हाट हैपेंस ईच टाइम आई आस्क दिस क्वेश्चन इन अ क्लास, आई ऑलवेज फाउंड एट लीस्ट सम स्टूडेंट्स आंसरिंग इट रॉन्गली। व्हाट माई क्वेश्चन इज, यहां से अगर हम थ्रो कर रहे हैं, ये अर्थ मान लेते हैं, दिस इज अर्थ, यहां से हम थ्रो कर रहे हैं, ठीक है। तो यहां पे जो आदमी खड़ा है थ्रो करने वाला, वो कैसे खड़ा है, ठीक है। इन अदर वर्ड्स, इस पॉइंट पे वर्टिकल डायरेक्शन में अगर एक एरो ड्रॉ करने को कहा जाए, मैं कहूं कि एक वर्टिकली डाउनवर्ड एरो ड्रॉ करो इस जगह पर, तो वो एरो कैसा होगा, ठीक है। आई एम वेरी श्योर कि तुम्हें से बहुतों को पता है, बट स्टिल इक्का दुक्का निकल ही आते हैं जिनको नहीं पता होता, ठीक है। तो देखो, इस डायरेक्शन, यहां पर वर्टिकल डायरेक्शन ये है, ठीक है। जब हम स्पेस में देखकर वर्टिकल डायरेक्शन की बात करते हैं, स्पेस में जाकर अगर किसी भी पॉइंट पर हम वर्टिकल डायरेक्शन की बात करें, देन वर्टिकल वुड बीन स्ट्रेट टुवर्ड्स द सेंटर ऑफ द अर्थ, ठीक है। सो वर्टिकल डायरेक्शन ये हुआ, इससे परपेंडिकुलर लाइन ये हो गई हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन, मतलब यहां पर अगर एक दानव खड़ा हुआ है, ठीक है, यहां पर अगर एक दानव खड़ा हुआ है, दानव समझते हो, ठीक है, जायंट मॉन्स्टर, ठीक है, ऐसे खड़ा हुआ होगा वो, आ रहा समझे, तो वी आर स्टैंडिंग लाइक दिस ऑन द अर्थ, ठीक है। ये वर्टिकल डायरेक्शन हो गई, चलो ठीक है, बेसिक चीज थी, उस पर ज्यादा इलैबोरेट नहीं करते। यहां से अब एक पार्टिकल को थ्रो किया गया है, यहां से ऐसे थ्रो किया गया है, ये एंगल फाई है, द पार्टिकल इज, द इंक इज टू लाइट, आई विल चेंज द इंक, ठीक है। द पार्टिकल इज नॉट गोइंग टू एस्केप, बट वो कैसी ट्रैजेक्टरी फॉलो करने वाला है, देखो, ऐसी किसी ट्रैजेक्टरी पे मूव करता है, मतलब ये पार्टिकल एक एलिप्टिकल ऑर्बिट पे मूव करना स्टार्ट कर देगा, जिसके लिए सेंटर ऑफ अर्थ वुड बी अ फोकस। सो इस ट्रैजेक्टरी पे हाईएस्ट पॉइंट कौन सा हुआ, इस ट्रैजेक्टरी का हाईएस्ट पॉइंट ये वाला हुआ, दिस इज द हाईएस्ट पॉइंट, यहां पे कुछ स्पीड भी होगी, ठीक है, और ये मैक्सिमम हाइट बन जाएगी, दिस इज अर्थ, तो यहां से लेके यहां तक ये मैक्सिमम हाइट बनेगी। ऑलराइट, एक क्वेश्चन होता है कि हम इस हाइट को सॉल्व भी करें, पर वो बहुत लेंदी हो जाता है, यहां तक आ रहा है समझ में। नाउ कीपिंग दिस सिचुएशन इन माइंड, लेट्स हैव अ लुक एट द ऑप्शंस वंस अगेन। हाईएस्ट पॉइंट पे स्पीड जीरो नहीं है, डिस्टेंस फ्रॉम सेंटर ऑफ द अर्थ मैक्सिमम है, इसलिए पोटेंशियल एनर्जी भी मैक्सिमम हो जाएगी। सो ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी इज मैक्सिमम, ट्रू। काइनेटिक एनर्जी जीरो, फॉल्स। एंगुलर मोमेंटम यहां पे ज्यादा है इसके कंपैरिजन में, अगेन रॉन्ग, बिकॉज एलिप्टिकल ऑर्बिट या सर्कुलर ऑर्बिट में जो पार्टिकल मूव करता है उसका एंगुलर मोमेंटम कंजर्व रहता है, तो वो भी गलत हो गया। ट्रैजेक्टरी पैराबोलिक, सर्टेनली नॉट, एलिप्टिकल ट्रैजेक्टरी होगी। ओके, शैल वी मूव अहेड नाउ। सो आउट ऑफ द ऑप्शंस, अगर हम एक बार ऑप्शंस पे दोबारा जाएं, ए ऑप्शन इज इनकरेक्ट, ठीक है, बी इज करेक्ट, सी इज इनकरेक्ट, डी इज इनकरेक्ट। सो अच्छी लगी प्रॉब्लम, मेरे को तो अच्छी लगती है दिस वन, है ना। मोर गुड प्रॉब्लम्स कमिंग अप, बेटर प्रॉब्लम्स कमिंग अप। इंग्लिश थोड़ी वीक है, यप, इजी क्वेश्चन, कम ऑन। बॉडी इज एग्जीक्यूटिंग सिंपल हार्मोनिक मोशन एट अ डिस्प्लेसमेंट एक्स, इट्स पोटेंशियल एनर्जी इज इवन, वेरी गुड। एट अ डिस्प्लेसमेंट वाई, इट्स पोटेंशियल एनर्जी इज ई टू, द पोटेंशियल एनर्जी ई एट डिस्प्लेसमेंट एक्स प्लस वाई इज, बहुत ईजी क्वेश्चन है। इसके लिए तुम्हें याद होना चाहिए कि SHM में पोटेंशियल एनर्जी का एक्सप्रेशन क्या होता है। सिंस यहां पे ये कह दिया है कि ओरिजिन पर या मीन पोजीशन पर पोटेंशियल एनर्जी को जीरो मान लो, देन इट मींस द एक्सप्रेशन फॉर पोटेंशियल एनर्जी विल बी समथिंग ऑफ दिस सॉर्ट, वेयर एक्स रिप्रेजेंट्स द डिस्प्लेसमेंट फ्रॉम द मीन पोजीशन। सही है, आई थिंक इट्स अ वेरी इजी क्वेश्चन। नाउ द वैल्यू ऑफ यू इज गिवन टू बी E1 व्हेन डिस्प्लेसमेंट इज एक्स, तो बस ये E1 विल बी रिटन एज हाफ के एक्स स्क्वायर, ये इक्वेशन नंबर 1 हो गई। E2 विल बी हाफ के वाई स्क्वायर, देखो आ रहा है क्या समझ, मतलब ये इतना इजी लग रहा है मुझे कि मुझे बोलने में भी ऐसा लग रहा है कि जबरदस्ती बोल रहा हूँ, यू नो यू शुड बी गेटिंग दिस। सो E2 इज हाफ के वाई स्क्वायर, येस। द वैल्यू दैट वी सीक नाउ, ठीक है, लेट मी राइट इट एज E3, E नाम दे रखा उसे, ठीक है। सो दिस इज, what should I write? I should write half k, ठीक है,
x plus y square. क्या करें? Get the value of x from this equation. यहाँ इसको अगर हम solve करके x निकालें, तो ये हो जाएगा 2e1 by k का root. Similarly, get the value of y from this equation. क्या आएगी? 2e2 by k का root. दोनों को यहाँ पे substitute करो, solve करो, result आ जाएगा. B option आएगा. It's very easy. Let's not waste time on this question. Let's move ahead. ठीक है? सही है? आगे देखते हैं. चलो. B option. Okay? Let's move ahead. One of my favorite problems. Again, this is a question which more than 90% of the students are not able to answer. Let's understand what's going on this question. Okay? So one end of a spring of force constant K is fixed to a vertical wall. Fine. The other to a block of mass M resting on a smooth horizontal surface. Great. There is another wall at a distance x0 from the block. Okay. The spring is then compressed by 2x0 and released time taken to strike the wall. Situation clear hai kya? I'll elaborate. There are two walls. On one of the walls, the spring has been fixed. One end of the spring has been fixed. And the other end of the spring has been attached to the block. Alright. Now when the spring was in its natural length, the block was at a distance x0 from the other wall. Okay. Now we are compressing the spring by 2x0. Okay. अब अगर हम इसको रिलीज करेंगे, in the absence of this wall, the block would have moved to 2x0 on the other side also. ठीक है? पर 2x0 जाने से पहले बीच में वॉल आ जाएगी, कोलिजन हो जाएगा. ठीक है? So we have been asked कि कितनी देर बाद कोलिजन होगा, रिलीज करने की कितनी देर बाद कोलिजन होगा. ठीक है? देखते हैं कैसे करेंगे इस क्वेश्चन को. ठीक है? इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है ये. देखते हैं कैसे करेंगे. स्पेस क्रिएट कर लेते हैं थोड़ा सा. लेट्स सी. ठीक है? For one second, let's just forget ki right side pe wall hai. Let's just forget that. So, situation ye hai. There is no wall on the right side. Okay. And we have a spring like this. Theek hai. Attached to a block. This is the situation. Let's say spring is in its natural length right now. Now, what we have done, we have shifted this block by 2x0. So, block will be somewhere here. We have released it. So block will move to this position. This will become the mean position. Alright. And it will also move to 2x0 on the other side. If the wall is not present. ठीक है? But in our case, यहाँ पे दीवार थी. Collision हो जाएगा बीच में. ठीक है? So ये collision कितनी देर बाद होगा? अब देखो इस question को हम दो parts में कर सकते हैं. Actually क्वेश्चन को सॉल्व करने के दो तरीके होते हैं. एक थोड़ा जो मेथड है वो क्विक मेथड है, पर मेजॉरिटी बच्चों को वो अभी जैसे नहीं पता होगा. सो आई एम गिविंग अ मेथड विच इज नॉट सो क्विक. एक्चुअली आई हैव अ क्विकर मेथड, बट अभी हम वो देखते हैं जो समझने में आसान है. जैसे व्हाट इज हैपनिंग, यहाँ पे हमने रिलीज करा है, यहाँ तक आने में, एक्सट्रीम से मीन तक आने में जो टाइम लगता है वो होता है T/4. तो एक तो हमें T/4 चाहिए, बट दिस इज सर्टनली नॉट द आंसर, बिकॉज इसके बाद यहां से लेके यहां तक आने का टाइम भी हमें ऐड करना है. ऑलराइट. तो लेट्स जस्ट से कि यहां से आने का टाइम तो हमें पता है T/4. टाइम पीरियड हम निकाल लेंगे, स्प्रिंग ब्लॉक सिस्टम है, वी नो द टाइम पीरियड. ठीक है? अब यहां से आने का टाइम कैसे निकाले? लेट्स से जब ब्लॉक यहां से क्रॉस हो रहा था तब मैंने कोई घड़ी स्टार्ट कर दी. सो इन सच अ सिचुएशन द इक्वेशन रिप्रेजेंटिंग द मोशन, इफ वी हैव स्टार्टेड अ क्लॉक हेयर, देन वाई इज इक्वल्स टू लेट्स से 2x0. ये एम्पलीट्यूड बनेगा into sin omega t. This represents the equation. क्योंकि t को 0 डालने पर y 0 आना चाहिए था. y is the displacement from this position. इस तरफ जो displacement हुआ उसको मैं y से represent कर रहा हूँ. So this equation is valid. हमें ये पता करना है कि y की value जब x0 हो गई तब time कितना हो गया होगा. Easy है क्या? We will substitute x0. So 2x0 is sin omega t. Let's solve this. Solve करेंगे. Omega t is pi by 6. So t is pi by 6 omega. Yes, omega can. हमको actually answer चाहिए शायद omega की terms में चाहिए. मतलब इस value को और इस value को add कर देंगे. We can convert t into omega also or omega into t also depending upon की options कैसे given है. Let's have a look at the options. Options are k और m की form में given है, I believe. Yes, k और m की form में given है. तो ठीक है, we know that for a spring block system omega is root k by m, so we can use that. So c would be the answer. Once you do the substitution, c would be the answer. All right, clear hai kya ye?
इस प्रॉब्लम में कुछ बहुत खास अभी तो दिखाई नहीं दे रहा है, पर गलती होने के चांसेस बहुत सारे रहते हैं. स्टूडेंट्स इसमें केयरलेस मिस्टेक बहुत सारी कर देते हैं, ठीक है. मेनी टाइम वो टी बाय फोर की जगह टी बाय टू ले लेते हैं, ठीक है, या दे जस्ट अज्यूम कि यहाँ ये यूनिफॉर्म स्पीड होगी, या पता नहीं इस तरह की कुछ मिस्टेक्स कर ही देते हैं. सो प्रॉब्लम दैट यू शुड कीप इन माइंड. ग्रेट प्रॉब्लम, ग्रेट, आई एम सेइंग ग्रेट, लिटरली ग्रेट प्रॉब्लम है. व्हाई एम आई सेइंग सो? बिकॉज इफ यू हैवंट डन सच प्रॉब्लम्स बिफोर, ठीक है, अर्लियर अगर तुमने ऐसी प्रॉब्लम्स अटेम्प्ट नहीं करी, इट्स अनलाइकली दैट यू आर गोइंग टू क्रैक दिस वन. ठीक है, लेट्स हैव अ लुक. अ पार्टिकल ऑफ मास एम इज अटैच्ड टू थ्री आइडेंटिकल स्प्रिंग्स ए बी सी, ईच ऑफ व्हिच इज कंस्ट्रक्टेड एज शोन इन द फिगर. फाइंड द पार्टिकल ऑफ मास एम इज पोज्ड स्लाइटली अगेंस्ट स्प्रिंग ए. नाउ व्हिच इज स्प्रिंग ए? ए यहां पे लिखा हुआ है, सो आई बिलीव दिस वन इज स्प्रिंग ए. ठीक है, ओके. देन द टाइम पीरियड ऑफ ऑसिलेशन विल बी, इग्नोर ग्रेविटी. ओके, ग्रेविटी हमने इग्नोर कर दी है. ठीक है, हो क्या रहा है इस क्वेश्चन के अंदर? देखो, व्हाट्स सो स्पेशल अबाउट दिस? सी, इसको अगर हम यहां पुश कर रहे हैं और ये डिस्प्लेसमेंट अगर स्लाइट है, अगेन इसमें स्लाइट होना जरूरी है. ठीक है, सो स्लाइट वर्ड यहां पे यूज किया हुआ है. सो अगर इसको हम थोड़ा सा नीचे लेके जा रहे हैं, तो स्प्रिंग ए के बारे में तो वी आर प्रेटी क्लियर. स्प्रिंग ए में जो कंप्रेशन है वो एक्स होगा. सो द फोर्स एक्सर्टेड बाय स्प्रिंग वुड बी के एक्स इन द अपवर्ड डायरेक्शन. सो इफ आई एम ड्रॉइंग फोर्सेज ऑन द पार्टिकल, ऊपर की तरफ एक के एक्स लग गया, ये बात तो ठीक है. पर अब इन दोनों स्प्रिंग्स के बारे में सोचते हैं. फॉर दीज टू स्प्रिंग्स, कैन आई से दैट द इलोंगेशन इज एक्स? यस और नो? कैन आई सम रिप्लाइज प्लीज? कैन आई से दैट द इलोंगेशन इज एक्स? नो, सर्टेनली नो, राइट? ओके, एक्स का कंपोनेंट मान सकते हैं, वो भी तब जब एक्स बहुत छोटा हो. जैसे इफ आई मेक सम कंपोनेंट्स ऑफ एक्स, सो इन दिस डायरेक्शन ये 45 डिग्री का एंगल हो जाएगा. कंपोनेंट ऑफ एक्स विल बी एक्स बाय रूट टू. सिमिलरली इधर की तरफ भी एक्स बाय रूट टू. ठीक है, ये कंपोनेंट्स हो गए. सो दिस इंडिकेट्स द इलोंगेशन इन स्प्रिंग बी, दिस इंडिकेट्स द इलोंगेशन स्प्रिंग सी. ठीक है, सो स्प्रिंग बी में इलोंगेशन हुआ है तो फोर्स इधर लगेगा इतना, चेक करो. स्प्रिंग सी की वजह से फोर्स आएगा इतना, सही है. तो हमने तीनों स्प्रिंग्स की वजह से फोर्स निकाल ली है. अब इन तीनों का रिजल्टेंट निकालते हैं. तो इसका वी हैव टू, व्हाट वी हैव टू डू, वी हैव टू मेक कंपोनेंट्स ऑफ दिस वन. नाउ दिस विल हैव अ वर्टिकल कंपोनेंट एंड अ हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट, मतलब इधर और इधर, इसके भी ऊपर और नीचे. ये कंपोनेंट्स कैंसिल हो जाएंगे. ठीक है, करके दिखा देता हूं मैं. इसका जैसे इधर एक कंपोनेंट आ जाएगा और इधर एक आ जाएगा, इसका भी ऊपर की तरफ एक आएगा और इधर एक आएगा, ये दोनों कैंसिल हो जाएंगे. व्हाट अबाउट दीज कंपोनेंट्स? ये होंगे के एक्स बाय रूट टू इन टू, ये तो एक का हुआ, अब दोनों का आ गया, प्लस के एक्स. तो के एक्स की टर्म्स में जो नेट फोर्स आएगा कितना हो गया? टू के एक्स, सही है. सो नेट फोर्स इज इक्वल्स टू एम ओमेगा स्क्वायर एक्स, यहां से ओमेगा आ जाएगी. ठीक है, मैं थोड़ा सामने से हट जाता हूं, देखो आ रहा है क्या समझ में, सही है. तो इसमें ट्रिकी बात क्या थी इन दिस क्वेश्चन? ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है, एंड यू हैव टू रिमेंबर दिस, दैट इन सच क्वेश्चंस, जैसे डिस्प्लेसमेंट का एक तो कंपोनेंट लेते हैं, उससे फोर्स आता है, फिर इस फोर्स के भी कंपोनेंट लेने की रिक्वायरमेंट पड़ सकती है नेट फोर्स निकालने के लिए, सही है. सो आई होप यू लाइक दिस प्रॉब्लम. मूव अहेड, शैल वी? येप, अगेन वन ऑफ अ वेरी वेरी गुड प्रॉब्लम्स, माई फेवरेट प्रॉब्लम्स. इनफैक्ट यू नो, आई थिंक वी हैव सम टाइम टू डिस्कस दिस सिचुएशन. यू नो, ये सिचुएशन ऐसी है जिसपे एडवांस्ड में भी क्वेश्चंस बनाए जा सकते हैं, ब्यूटीफुल क्वेश्चंस बनाए जा सकते हैं सिचुएशन के ऊपर. इस सिचुएशन के ऊपर अपन मोमेंटम रिलेटेड क्वेश्चंस फ्रेम कर सकते हैं, जो कि बहुत ही अच्छे होंगे. प्लस वी कैन ऑल्सो फ्रेम क्वेश्चंस बेस्ड ऑन SHM. ठीक है, द सेम सिचुएशन, टू ब्लॉक्स कनेक्टेड विद अ स्प्रिंग केप्ट ऑन अ हॉरिजॉन्टल सर्फेस, स्मूथ हॉरिजॉन्टल सर्फेस. वी यूज दिस सिचुएशन टू फ्रेम वेरी गुड क्वेश्चंस इन कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम. उन दोज क्वेश्चंस टाइम इज नॉट इन्वॉल्व. व्हेन टाइम इज इन्वॉल्व, दिस क्वेश्चन बिकम्स अ क्वेश्चन ऑफ SHM. लेट्स सी, इसमें तो क्या पूछा है? इसमें तो पीरियड ऑफ ऑसिलेशन पूछा, विच इज एक्चुअली ईजी, बट लेट्स एग्जामिन दिस सिचुएशन. ठीक है, मैं कुछ और चीजें हैं जो इस क्वेश्चन में डिस्कस करना चाहता हूँ. लेट्स जस्ट सी, ठीक है, वट इज हैपनिंग इन दिस क्वेश्चन, लेट्स ट्राई टू अंडरस्टैंड दैट. एक स्मूथ सर्फेस है, ओके, सो वी हैव अ ब्लॉक, स्प्रिंग ब्लॉक, ओके, ये अरेंजमेंट है. ठीक है, ये M1 मास का है, क्लियर है. सेंटर ऑफ मास
of this arrangement will be somewhere, let's say here. Agar M2 heavy hai, toh M2 ke close hoga. Let's say here, ye center of mass hai. Clear hai? Yahan tak aa raha hai samajh mein? Now, once this system is released, jaise humne do isko stretch karke release kar diya, to release karte hi iski velocity bhi zero thi aur is block ki velocity bhi zero thi. Jab dono hi blocks ki velocity initially zero thi release karte waqt, to yani ki ab VCM bhi zero ho gaya. And it is going to remain zero because baad mein to hum koi force laga nahi rahe. So in this question, center of mass will always remain in this position. Yahan tak aa raha hai samajh mein? Moreover, if this length is L0, whatever, let's say isko L0 naam de dete hain, to ye jo distance hoga M2 aur center of mass ke beech ka distance, ye hoga M1, matlab jis block se hum distance likhte hain uske samne wale ka mass numerator mein aata hai. So M1 upon M1 plus M2 into L0, aur ye distance hoga M2 upon M1 plus M2 into L0. Let's just have a look. Sahi hai? आया तक समझ, मतलब अभी तक हमने क्या किया है, सेंटर ऑफ मास से M2 का डिस्टेंस लिख लिया है, सेंटर ऑफ मास से M1 का डिस्टेंस लिख लिया है, यहां तक आ रहा है क्या समझ में? एंड वी हैव आल्सो कंक्लूडेड दैट सेंटर ऑफ मास इज नॉट गोइंग टू मूव. ठीक है, इसका मतलब ये हुआ कि अगर हम इतने पार्ट को हाइड कर ले, इतने पार्ट को सपोज मैं दिखा ही नहीं रहा, ठीक है, कवर कर लिया मैंने, सो मुझे तो ऐसा लगेगा जैसे यहां पे एक दीवार है, ये एक स्प्रिंग है जिसका एक एंड दीवार में फिक्स्ड है क्योंकि ये पॉइंट तो मूव कर ही नहीं रहा अपनी जगह से, और ये ब्लॉक ऑसिलेट कर रहा है. इस अरेंजमेंट का टाइम पीरियड लिखना आता है क्या हमें? है भाई, इसका स्प्रिंग कांस्टेंट मैं के वन मान लेता हूं. ठीक है, एक स्प्रिंग का अगर स्प्रिंग कांस्टेंट के है तो उस स्प्रिंग के टुकड़ों का स्प्रिंग कांस्टेंट ऑब्वियसली के तो नहीं होता, पर कितना होता है वो हम निकाल सकते हैं. अभी इसको मैं के वन मान लेता हूं. नाउ दिस अरेंजमेंट इज अ वेरी कॉमन अरेंजमेंट, ब्लॉक अटैच्ड एट वन एंड, the other end attached to a wall. ठीक है, तो इसमें हम ओमेगा क्या लिखते हैं या टाइम पीरियड क्या लिखते हैं? वी राइट टाइम पीरियड एज 2 पाई रूट ऑफ एम बाई के, तो यहां पे एम वन बाई के वन आ जाएगा. नाउ हाउ टू राइट के वन? के वन कुछ इस तरह से लिखेंगे, इस टुकड़े की जो स्प्रिंग कॉन्स्टेंट है इंटू इस टुकड़े की जो लेंथ है, वो लेंथ ये रही, दिस शुड बी सेम एज, ये रूल होता है, इसको अगर पता नहीं है तो इसको याद रख सकते हो, टुकड़े का स्प्रिंग कॉन्स्टेंट इंटू टुकड़े की लेंथ इज सेम एज ओरिजिनल स्प्रिंग का स्प्रिंग कॉन्स्टेंट इंटू ओरिजिनल स्प्रिंग की लेंथ, विच इज एक्चुअली के एल नॉट. एल नॉट विल गेट कैंसल्ड, यू आर गोइंग टू गेट द वैल्यू ऑफ के वन, यू सब्स्टिट्यूट द वैल्यू ऑफ के वन हेयर, यू आर गोइंग टू गेट द टाइम पीरियड. इस पार्ट को यूज करके टाइम पीरियड जो निकालेंगे, वही टाइम पीरियड इस पार्ट को यूज करके भी आ जाएगा. जैसे हम ये भी कर सकते थे, इतने पार्ट को हाइड कर देते और इस पार्ट को हम ऑसिलेटिंग सिस्टम मान के इसका टाइम पीरियड निकाल सकते थे, वी वुड हैव गॉट द सेम एक्सप्रेशन इन दैट केस आल्सो. एंड आई सजेस्ट यू दैट यू डू दैट पार्ट योरसेल्फ, ट्राई दैट, यू आर गोइंग टू गेट द सेम रिजल्ट. हैविंग सेड दैट, यू शुड ऑल्सो रिमेंबर द रिजल्ट. ये एक बहुत ही कॉमन केस है, एग्जाम्स में आने के चांसेस हैं. ठीक है, और आ गया तो सॉल्व करने में थोड़ा टाइम लगता है, सो बेटर है कि तुम इस रिजल्ट को याद रखो. ओके, चलो आगे बढ़ते हैं अपन. ठीक है, तो इसका जो आंसर आएगा वो ये आ जाएगा. लेट्स मूव अहेड नाउ. ओके, अगेन अ वेरी ट्रिकी क्वेश्चन, वेरी ट्रिकी सिचुएशन. ठीक है, आई वॉन्ट यू टू अगेन चूज वन ऑफ द ऑप्शन योर सेल्फ फर्स्ट एंड देन वील स्टार्ट डूइंग दिस क्वेश्चन. ठीक है, आई एम गिविंग यू सम टाइम. ठीक है, लेट्स रीड द क्वेश्चन. ब्लॉक ऑफ मास एम इज सस्पेंडेड बाय लाइट स्प्रिंग ऑफ स्टिफनेस के. ओके, ठीक है, ब्लॉक लटका रहेगा, फाइन. बुलेट ऑफ मास स्मॉलर मूविंग अपवर्ड विद द ब्लॉक अपवर्ड हिट्स द ब्लॉक विद द स्पीड वी नॉट गेट्स एम्बेडेड इनटू इट. ओके, आफ्टर कोलिजन. सिचुएशन क्लियर है, एक स्प्रिंग थी, उससे एक ब्लॉक लटका हुआ था. ठीक है, इक्विलिब्रियम में था, मतलब स्प्रिंग ने वेट को बैलेंस कर रखा था. फिर एक बुलेट नीचे से आके ब्लॉक को हिट करती है, उसमें एम्बेड हो जाती है. आगे की बात हमें करनी है. आई वॉन्ट यू टू सेलेक्ट वन ऑफ द ऑप्शन विच एवर यू थिंक टू बी करेक्ट, देन वील स्टार्ट डिस्कसिंग द सिचुएशन. सो ऑप्शन ए सेज the combined mass acquires maximum speed before coming to rest for the first time. You have to decide. The combined mass comes to rest before acquiring maximum. मतलब option A says कि इस hit करने के बाद speed बढ़ेगी और फिर blocks rest पे आएंगे. ठीक है, मतलब पहले बढ़ेगी फिर decrease होगी और फिर rest पे आएंगे, यानी कि maximum speed पहले attain होगी, rest पे बाद में आएगा.
बी ऑप्शन उसकी उल्टी बात कह रहा है, बी ऑप्शन कह रहा है कि टकराने के बाद स्पीड कम होती जाएगी, मतलब जो भी स्पीड टक्कर के बाद आएगी उसके बाद वो रिड्यूस होती जाएगी, फिर जीरो हो जाएगी, फिर बढ़ना स्टार्ट करेगी और अब मैक्सिमम स्पीड अटेन होगी। डायरेक्शन किधर होगी वो डिसीजन तुम्हें लेना। इंपैक्ट पोजिशन बिकम्स द मीन पोजिशन, मतलब आफ्टर द इम्पैक्ट इसी पोजिशन के अबाउट ऑसिलेशन स्टार्ट हो जाएंगे, इसी के अबाउट ऑसिलेशन स्टार्ट हो जाएंगे, सी ऑप्शन ये कह रहा है, तुम्हें डिसीजन लेना है। स्पीड जस्ट आफ्टर कोलिजन इज द मैक्सिमम स्पीड, मतलब ना ये सिचुएशन है ना ये सिचुएशन है, ये कहती है कि टक्कर के बाद कुछ स्पीड आएगी, मान लो V1 जो भी है, फिर वो V1 बढ़ती जाएगी, मैक्सिमम होगी, फिर डिक्रीज होके जीरो। ये कहता है कि मान लो टक्कर के बाद स्पीड थी V1, जस्ट आफ्टर कोलिजन द स्पीड वॉज V1 एंड देन इट केप्ट ऑन डिक्रीजिंग बिकमिंग जीरो एंड देन इट स्टार्टेड इंक्रीजिंग एंड अटेन्ड द मैक्सिमम वैल्यू। बी ऑप्शन ये कह रहा है, ये एक ऑल टुगेदर डिफरेंट बात कह रहा है कि जस्ट आफ्टर कोलिजन जो स्पीड आएगी, जिसको कि मैं फिलहाल V1 नाम दे रहा हूं, उस V1 को ही मैक्सिमम बोल दिया गया है। ठीक है, यू चूज वन ऑप्शन, चूज वन ऑफ द ऑप्शंस, देन विल मूव अहेड। ठीक है, डिसाइड कर लिया, कैन हैव सम रिप्लाइज प्लीज। ठीक है, दोज हु आर कॉन्फिडेंट दे कैन गिव मी देयर रिप्लाइज। ओके ओके, चलो देखते हैं। हाँ देखो, अगेन ये सिचुएशन ऐसी है विच शुड बी केप्ट इन माइंड। बहुत सारे क्वेश्चंस बनते हैं सिचुएशन के ऊपर, बहुत ही अच्छी सिचुएशन है प्रॉब्लम फ्रेम करने के लिए। लेट्स जस्ट सी व्हाट इज हैपनिंग। ठीक है, अगेन आई विल गिव सम टाइम टू दिस पर्टिकुलर सिचुएशन, आई एम स्पेंडिंग सम टाइम ऑन दिस बिकॉज मेरे को लगता है इंपॉर्टेंट सिचुएशन है ये। इंपॉर्टेंट इसलिए दो रीजंस की वजह से। पहला रीजन ये कि बहुत सारे स्टूडेंट्स को ये चीज क्लियर नहीं होती, वो अपना कोर्स कंप्लीट कर चुके होते हैं पर उनको क्लियर नहीं होती है। और दूसरा रीजन ये कि इस पर प्रॉब्लम्स बहुत बन जाती हैं, बहुत पॉसिबिलिटीज है प्रॉब्लम बनने की। ठीक है, एग्जाम में भी आते हैं। सो विल स्टार्ट बाय कंसिडरिंग दिस सिचुएशन। स्प्रिंग पे अभी कुछ नहीं लटकाया, स्प्रिंग लटकाई है बस, स्प्रिंग मासलेस है सो इट विल नॉट इलोंगेट ड्यू टू इट्स ओन वेट, सो स्प्रिंग इज इन इट्स नेचुरल लेंथ राइट नाउ। ठीक है, देन वी सस्पेंडेड द ब्लॉक ऑफ मास कैपिटल एम, तो वंस वी डू दैट there will be some elongation in spring and this elongation will be capital M into G by K. सही है? Now this is the position where block is at rest. ठीक है, यहां तक आ रहा है क्या समझ में? ठीक है, so equilibrium position जो होती है या mean position जो होती है वो होती है जहां पे forces balance हो जाते हैं। clear है? अब हो ये रहा है कि नीचे से एक बुलेट आ रही है, तो बुलेट जब तक ब्लॉक के कांटेक्ट में नहीं आती है, ब्लॉक को तो कुछ पता है नहीं, यहां से एक बुलेट आ रही थी किसी स्पीड, लेट से V0, शायद V0 ही था। ठीक है, सो जस्ट आफ्टर कोलिजन क्या होगा, पहले मैं वो ड्रॉ करता हूं। ठीक है, दिस इज जस्ट बिफोर कोलिजन, दिस इज जस्ट आफ्टर कोलिजन। जस्ट आफ्टर कोलिजन इसकी स्पीड सपोज अगर V1 है तो ये V1 निकालने का मेथड क्या है, ये V1 निकलेगा मोमेंटम कंजर्वेशन से। ठीक है, जस्ट बिफोर कोलिजन मोमेंटम देखेंगे, जस्ट आफ्टर कोलिजन मोमेंटम देखेंगे, इक्वेट करेंगे, लेट्स डू दैट। तो ये हो जाएगा कैपिटल M इनटू जीरो, इनिशियल मोमेंटम ऑफ ब्लॉक, इनिशियल का मतलब जस्ट बिफोर कोलिजन, स्मॉल M इनटू V0, अपवर्ड मोमेंटम लिख रहा हूं मैं, इज इक्वल्स टू कैपिटल M प्लस स्मॉल M इनटू V1, ये V1 आ गया। ठीक है, तो ये हो गई स्पीड जस्ट आफ्टर कोलिजन। अब ये स्पीड बढ़ेगी कम होगी या यही मैक्सिमम है, मतलब वो हमें डिसीजन लेना है, कैसे लेंगे देखते हैं। देखो, अब मास कितना हो गया, पहले तो ये बताओ मास कितना हुआ, जो मास सस्पेंडेड है स्प्रिंग से वो कितना है, वो एम है क्या, केवल ब्लॉक का नहीं है, ब्लॉक प्लस बुलेट का है, यानी कि अब जो इक्विलिब्रियम पोजिशन है, ठीक है, वो स्प्रिंग की नेचुरल लेंथ से और नीचे खिसक गई है। ठीक है, दिस इज द न्यू इक्विलिब्रियम एक्सटेंशन एंड दिस इज एम प्लस एम इंटू जी बाय के। क्लियर है? जैसे यहां पे लिखा था एम जी बाय के, यहां पे हो जाएगा एम प्लस एम इंटू जी बाय के। दिस इज द न्यू इक्विलिब्रियम पोजिशन, यानी कि देखो इस पोजिशन के अबाउट ऑफ ऑसिलेशन होंगे, मतलब सब्सिक्वेंट मोशन कैसा होने वाला है। ये तो इक्विलिब्रियम पोजिशन बन गई। ठीक है, तो इक्विलिब्रियम पोजिशन है, ब्लॉक यहां पर था, ऊपर जा रहा था, तो यहां से ब्लॉक ऊपर जाएगा, कहीं पे रुक के वापस लौटेगा, ये एक्सट्रीम बन जाएगी। ठीक है, फिर यहां पे आएगा,
फिर यहां से नीचे जाएगा, फिर लौट के वापस आएगा, मतलब इस पोजीशन के अबाउट ऑसिलेशंस होंगे ऐसे। आ रहा है तक समझ में? तो ये जो पोजीशन है ये मीन नहीं हुई, ठीक है, टकराने से पहले जस्ट बिफोर कोलिजन, इसी को हम इक्विलिब्रियम पोजीशन कह रहे थे जस्ट बिफोर कोलिजन, बट जस्ट आफ्टर कोलिजन द इक्विलिब्रियम पोजीशन हैज शिफ्टेड, क्योंकि अब ज्यादा मास लटक रहा है तो अब स्प्रिंग के ज्यादा इलोंगेट होने पर फोर्सेस बैलेंस हो पाएंगे, सो दिस इज द इक्विलिब्रियम पोजीशन, ठीक है। तो जो मैक्सिमम स्पीड होती है वो तो इक्विलिब्रियम पोजीशन पे आती है, सो दिस स्पीड इज सर्टेनली नॉट द मैक्सिमम स्पीड। ये स्पीड मान लो v1 है अगर, तो ऊपर जाएंगे स्पीड रिड्यूस होते होते जीरो होगी, फिर नीचे आएंगे इसी पोजीशन पे आते आते वापस v1 हो जाएगी, और नीचे जाएंगे तो स्पीड v1 से और ज्यादा हो जाएगी, यहां पहुंचने पर जो स्पीड होगी वो मैक्सिमम स्पीड होगी। देखो ये बात समझ में आ रही है क्या? मतलब आई एम गिविंग यू सम टाइम टू कंसिडर, जस्ट सी वेदर यू कैन अंडरस्टैंड दिस सिचुएशन और नॉट, सही है। सो इफ वी गो बैक टू द ऑप्शंस नाउ, व्हिच ऑप्शन वुड यू सेलेक्ट? कंबाइंड मास एक्वायर्स मैक्सिमम स्पीड बिफोर कमिंग टू रेस्ट फॉर द फर्स्ट टाइम, सही है गलत है? ठीक है, क्या हो रहा था? जस्ट आफ्टर कोलिजन यहां पर v1 स्पीड आ गई थी, फिर ये ऊपर जाके रेस्ट पे आया था, और फिर नीचे जाके इस किसी लोकेशन में इसकी स्पीड मैक्सिमम हुई थी। तो पहले रेस्ट पे आया है, फिर मैक्सिमम स्पीड फर्स्ट टाइम अटेन करी है। ओके, सो ए ऑप्शन इज इनकरेक्ट, बी इज करेक्ट, कंबाइंड मास कम्स टू रेस्ट बिफोर एक्वायरिंग मैक्सिमम स्पीड, बी करेक्ट है, सी इनकरेक्ट, डी इनकरेक्ट, ए इनकरेक्ट। वो तो वैसे भी सिंगल ऑप्शन करेक्ट ही है, तो एक ऑप्शन करेक्ट हो गया, बाकी हमें चेक करने की जरूरत नहीं है। चेक करने चाहिए या नहीं, देखो टाइम है अगर, तो बेटर होता है कि हम एक बार रीड करके कंफर्म कर लें कि वो तीनों गलत है, क्योंकि कई बार क्या होता है जैसे फर्स्ट रीड करने पर हमें एक ऑप्शन सही लगने लगता है, लेकिन जब हम बाकी ऑप्शन रीड करते हैं तो हमको एग्जैक्टली समझ में आता है कि नहीं उस, मतलब कई बार ऐसा होता है कि बाकी ऑप्शन पढ़ने के बाद हमारा ओपिनियन चेंज हो जाता है। सो अगर टाइम है तो पढ़ने तो चाहिए, एटलीस्ट मेक श्योर कि हमने जिसको सही माना है वो सही तो है ही, बाकी तीन गलत हैं ये भी बात भी हम असर्टेन कर पा रहे हैं, दैट रियली इंप्रूव्स योर चांसेस ऑफ नॉट लूजिंग मार्क्स ड्यू टू केयरलेस मिस्टेक्स। चलो एनीवेज आगे बढ़ते हैं, ठीक है। दिस इज अ वेरी कॉमन सिचुएशन, बहुत सारे क्वेश्चन बनते हैं इस तरह की सिचुएशन में, जिसमें क्या होता है कि एक फोर्स दे दिया जाता है, मतलब एक पोटेंशियल एनर्जी और पोजीशन में रिलेशन दे दिया जाता है, मतलब पोटेंशियल एनर्जी एज अ फंक्शन ऑफ पोजीशन दे दी जाती है, और फिर हमको डिस्कवर करना होता है कि SHM होगा भी या नहीं होगा, और अगर होगा तो टाइम पीरियड क्या होगा। इन क्वेश्चंस में हमें फोर्स पता लगाना होता है, इसमें जैसे वो टाइम पीरियड पूछा है कैसे करेंगे, देखो इसके लिए ये बताओ रिलेशन बिटवीन फोर्स एंड पोटेंशियल एनर्जी पता है क्या? ठीक है, जैसे फोर्स को हम लिख सकते हैं -du/dx, अगर फोर्स, अगर पोटेंशियल एनर्जी एक ही वेरिएबल का फंक्शन है तो हम ये यूज कर लेते हैं, एंड गोइंग बाय दिस एक्सप्रेशन यू यहां पे गिवन है, ठीक है, अगर हम डिफरेंशिएट करें, इस माइनस को तो बाहर रख देते हैं, डिफरेंशिएट करें तो ये हो जाएगा u0 - cos CX का डिफरेंशिएशन हो जाएगा -sin CX (C), ठीक है। सो दिस एक्चुअली बिकम्स व्हाट, ये प्लस हो गया, बाहर माइनस है तो -u0 c (sin CX), ये फोर्स हो गया। इसमें भी अगर x छोटा है तो ये cx को भी स्मॉल मान सकते हैं, यानी कि sin CX को हम सिर्फ cx भी लिख सकते हैं, सो दिस बिकम्स -u0 c² - u0 c² x, तो ये बन गया m ω² फोर्स आ गया। सो क्योंकि फोर्स x के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल आ रहा है, इसका मतलब SHM तो होगा, नेगेटिव साइन भी है, तो x का जो कोएफिशिएंट होना चाहिए वो m ω² होना चाहिए। इजी क्वेश्चन, कॉन्सेप्ट समझ लो, पोटेंशियल एनर्जी एज अ फंक्शन ऑफ x देंगे और फिर बात करेंगे कि SHM है या नहीं है, तो टाइम पीरियड कितना है, प्रोसीजर ये रहेगा, फोर्स निकालेंगे, निकाल के अप्रोक्सीमेशन यूज कर लेंगे जो भी गिवन होगी, जैसे यहां पे मैंने sin CX को CX मान लिया, दैट वाज द अप्रोक्सीमेशन, वंस यू डू दैट यू आर गोइंग टू गेट फोर्स इज प्रोपोर्शनल टू x, वी आर डन। ओके, सही है, लेट्स मूव फॉरवर्ड, ये आंसर देख लो, ठीक है, सॉल्व मैंने करा नहीं है, यू कैन डू इट, आगे बढ़ते हैं अपन, ठीक है। ऐसे क्वेश्चंस जैसे बहुत कॉमन होते हैं, स्टूडेंट्स को बहुत अच्छे भी लगते हैं, एक ऑसिलेटिंग सिस्टम दे दिया जाता है, अब हमसे कहा जाता है कि चलो इसका टाइम पीरियड निकाल लो, लेट्स हैव अ लुक एट दिस क्वेश्चन, क्या कह रहा है ये,
Solid cylinder attached to a horizontal massless spring constant K can roll without slipping on a horizontal surface. Cylinder is displaced, released, execute SHM, time period of oscillation. Routine question hai, par dekh lete hain kya karna hota hai, theek hai? I'm telling you something. Let's see if you can find it interesting. What I'm going to do, I'm going to use the space first. Next space pe chalte hain. So, ho kya raha hai, dekho. ये तो फिगर हो गया, ठीक है. मान लेते हैं कि हमने इस सिलेंडर को अपनी प्रीवियस पोजीशन से थोड़ा आगे खिसका दिया है एक्स अमाउंट से, और सेंटर की स्पीड है वी, ठीक है. तो ये रोल भी करेगा वी बाय आर से, क्लियर है. हमको ओमेगा निकालनी है. ओमेगा निकालने के एक्चुअली दो मेथड्स होते हैं. एक मेथड होता है जिसमें कि हम बॉडी का एक्सेलरेशन पता करें या बॉडी के सेंटर ऑफ मास का एक्सेलरेशन पता करें और फिर उस एक्सेलरेशन के मैग्नीट्यूड को ओमेगा स्क्वायर एक्स से कंपेयर कर दें. एक्स शुड बी द डिस्प्लेसमेंट ऑफ सेंटर ऑफ मास. यहां पर हमने जो एक्स ले रखा है वो सेंटर ऑफ मास का ही डिस्प्लेसमेंट है क्या, ठीक है. ठीक है, एक मेथड ये होता है, ठीक है. एक दूसरा मेथड होता है कि हम एनर्जी लिख लें, टोटल एनर्जी. टोटल एनर्जी का मतलब काइनेटिक और पोटेंशियल लिख लें, फिर देखते हैं क्या करना है. पहले मैं एनर्जी लिखता हूं एक्चुअली. आई एम गोइंग टू यूज दिस मेथड ओनली, ठीक है. लेट्स हैव अ लुक. सो टोटल एनर्जी मैं लिखना चाह रहा हूं. टोटल एनर्जी में दो पार्ट्स होंगे. एक पार्ट होगा काइनेटिक एनर्जी, एक पार्ट होगा पोटेंशियल एनर्जी. लेट्स फर्स्ट राइट काइनेटिक एनर्जी. नाउ दिस इज अ क्वेश्चन ऑफ रोटेशन. नाउ एक प्योर रोलिंग कर रहा है सिलेंडर, उसकी काइनेटिक एनर्जी लिखनी है, ठीक है. सो इन दीज केसेस वी राइट हाफ. या तो हम इसको इंस्टेंटेनियस एक्सिस ऑफ रोटेशन मान के हाफ आई ओमेगा स्क्वायर कर दें, या फिर हाफ आई सी एम, ठीक है. ये हो गया आई सी एम सॉलिड सिलेंडर का. हाफ आई सी एम ओमेगा स्क्वायर प्लस हाफ एम वी सी एम स्क्वायर. हाफ आई सी एम ओमेगा स्क्वायर प्लस हाफ एम वी सी एम स्क्वायर. या तो हम ये यूज कर लेते हैं, या फिर हम हाफ आई ओमेगा स्क्वायर, जिसमें आई होना चाहिए इंस्टेंटेनियस एक्सिस ऑफ रोटेशन के अबाउट मोमेंट ऑफ इनर्शिया, ठीक है. चलो मैंने ये कर लिया है. पोटेंशियल एनर्जी में हम स्प्रिंग एनर्जी लिखेंगे, हाफ के एक्स स्क्वायर. सॉल्व करें अगर, यहां से आर स्क्वायर और आर स्क्वायर कट जाएगा, सही है. तो एम वी स्क्वायर विथ सम नंबर्स, एम वी स्क्वायर विथ हाफ, एम वी स्क्वायर कॉमन आ जाएगा. यहां बचेगा कितना, 1/4, यहां बचेगा 1/2. 1/4 और 1/2, 3/4. तो यहां से आएगा 3/4 एम वी स्क्वायर प्लस के एक्स स्क्वायर बाय 2. अब क्या करें, ये बहुत ही सिंपल सा रूल बताता हूं, याद रखना, ठीक है. बहुत ही सिंपल सा, और ये एक्चुअली आगे भी काम में आएगा, कैसे भी बताता हूं. कोएफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर जो भी हो, डिवाइडेड बाय कोएफिशिएंट ऑफ वी स्क्वायर का रूट ले लो, बात खत्म. ओमेगा आ गई. इसका रूट कोएफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर डिवाइडेड बाय कोएफिशिएंट ऑफ वी स्क्वायर, इसका रूट ले लो. जैसे अगर इस क्वेश्चन में मैं कंप्लीट करूं, सो आई एम सेइंग के बाय 2 डिवाइडेड बाय 3m/4. ये ओमेगा आ गई ओमेगा से. अब ये आया कैसे, आता तो इस तरीके से है, जैसे अगर हम इस इक्वेशन को अभी डिफरेंशिएट कर दे टाइम के रेस्पेक्ट में, ठीक है. तो यानी कि हमने टोटल एनर्जी को डिफरेंशिएट कर दिया टाइम के रेस्पेक्ट में. एसएचएम में टोटल एनर्जी चेंज होती है क्या, काइनेटिक चेंज होती है, पोटेंशियल चेंज होती है, इंटरकन्वर्ट होते हैं, पर टोटल एनर्जी चेंज नहीं होती. यानी कि टोटल एनर्जी का टाइम डेरिवेटिव जीरो होना चाहिए, सही है. तो इसको डिफरेंशिएट करो टाइम के रेस्पेक्ट में और जीरो से इक्वेट करो, उससे क्या होगा, यहां पे जैसे डीवी बाई डी टी की एक टर्म आएगी, वो बन गया एक्सेलरेशन. यू कैन ऑल्सो राइट डीवी बाई डी टी एज डी स्क्वायर एक्स बाई डी टी स्क्वायर, सेकेंड डेरिवेटिव ऑफ एक्स. यहां से एक डी एक्स बाई डी टी की टर्म आएगी, तो वी आएगा, यहां पे भी एक वी बचा रहेगा, 2v इंटू डीवी बाई डी टी आएगा, तो वी कॉमन निकल के हट जाएगा, ठीक है. इसको हम जीरो से इक्वेट कर देंगे, वी चला जाएगा. तो यहां पे आएगा सेकेंड डेरिवेटिव ऑफ एक्स, यहां पे आएगा केवल एक्स. तो ये इक्वेशन जो है ये डिफरेंशियल इक्वेशन में कन्वर्ट हो जाएगी. एसएचएम की जो डिफरेंशियल इक्वेशन है वहां से कंपैरिजन करके ओमेगा निकल जाता है. पर इतना कुछ करने की जरूरत नहीं है, इट्स बेटर
कि तुम सीधे ये नोट कर लो कि एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट कितना है और वी स्क्वायर का कोएफिशिएंट कितना है, यानी कि एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट कितना है और एक्स के डेरिवेटिव के स्क्वायर का कोएफिशिएंट कितना है, दैट विल डू द जॉब। ठीक है, ये चीज और कहां यूज कर सकते हैं? ठीक है, ये क्वेश्चन तो क्लियर है क्या? अगर ये क्वेश्चन क्लियर है तो मैं सेम चीज हम और कहां कर सकते हैं वो बताता हूं। एलसी ऑसिलेशंस में क्या होता है, देखो एलसी ऑसिलेशंस में अगर हम जाते हैं तो वहां पर जो टोटल एनर्जी है वो दो पार्ट्स में लिखी जाती है। एक होती है इंडक्टर में जो मैग्नेटिक एनर्जी स्टोर होगी और दूसरी होती है कैपेसिटर में जो इलेक्ट्रिकल एनर्जी होगी। सो वी राइट समथिंग लाइक दिस, हाफ एल आई स्क्वायर प्लस क्यू स्क्वायर बाय 2c। अब यहां पे नोट करो q का डेरिवेटिव है क्या i, ठीक उस तरह से जैसे x का डेरिवेटिव v था q का डेरिवेटिव है i। मतलब कि हमारे पास एनर्जी की दो टर्म्स है जिनमें से एक डिपेंड कर रही है q स्क्वायर पे और दूसरी डिपेंड कर रही है q के डेरिवेटिव के स्क्वायर पे। एग्जैक्ट वो सिचुएशन जो पहले थी। तो यहां पे भी अगर हम ओमेगा लिखना चाहें, वी कैन स्ट्रेट अवे राइट कोएफिशिएंट ऑफ q स्क्वायर व्हिच इज 1 अपॉन 2c डिवाइडेड बाय कोएफिशिएंट ऑफ i स्क्वायर व्हिच इज l बाय 2 बिकम्स रूट ऑफ, यही होती है क्या एलसी ऑसिलेशंस में जो फ्रीक्वेंसी आती है ऑसिलेशन की, एंगुलर फ्रीक्वेंसी एक्चुअली यही आती है। सो दिस मेथड एक्चुअली कैन बी यूज्ड एट अ लॉट ऑफ प्लेस। ठीक है, सो याद रखना इसको, क्विकली ओमेगा निकालने के लिए बहुत ही यूजफुल मेथड है। ठीक है, मेथड एक्चुअली कुछ नहीं है, बस ये हमें नोटिस करना था कि जो डिफरेंशियल इक्वेशन बनती है उसमें क्या आता है। मतलब तुम, आई होप ये याद रहेगा तुम्हें, टाइम थोड़ा कम है सो लेट्स मूव अहेड क्विकली। तो इसका आंसर निकल जाएगा, जो भी मैंने प्रोसेस बताई थी उसको फिनिश करो, यू विल गेट द आंसर। ठीक है, ये अगेन ये एक बहुत ही अच्छा कॉन्सेप्ट है। ठीक है, आई एम गिविंग यू सम टाइम टू रीड द क्वेश्चन, ब्रिलियंट कॉन्सेप्ट है। अगेन सम ऑफ यू मे बी अवेयर ऑफ इट, सम ऑफ यू मे नॉट बी अवेयर ऑफ इट। सो क्वेश्चन सेज a uniform disk of radius r and mass m is pivoted at the rim and it sets for small oscillations. The same disk is to be suspended through a non-peripheral point and yet it is to be required to oscillate with same time period as before. Then it should be suspended through a point that lies at a distance of fill in the blanks from the center. Okay, मैं question समझाता हूँ। ठीक है, देखो what is happening, पहले मैं question clear करता हूँ। एक disk है, उसको हमने periphery से लटका दिया, यू लटका दिया है। अब इसको हम small oscillations करवा रहे हैं। ठीक है, तो डिस्क का जो सेंटर है वो ऐसे ऑसिलेट कर रहा है, यू स्मॉल ऑसिलेशन। ठीक है, तो ये जो डायमीटर है ये वाला, समझ रही है सिचुएशन, इन पोजिशन से डिस्क क्रॉस हो रही है यू। ठीक है, तो इस सिचुएशन का कोई टाइम पीरियड आ रहा है। अब हमसे कहा गया है कि इसी डिस्क को पेरिफरी से, मतलब बाउंड्री से सस्पेंड नहीं कर सकते। ठीक है, यहां से नहीं लटका सकते, कहीं और से लटकाओ। मतलब अगर कोई कील पास करवा रहे हैं हम, कोई एक्सेस पास करवा रहे हैं डिस्क से, तो वो किसी नॉन पेरिफेरल पॉइंट से करवाओ, लेकिन टाइम पीरियड सेम आना चाहिए। ठीक है, तो इसके लिए देखो मैं कॉन्सेप्ट बताता हूं, एक कॉन्सेप्ट बहुत ही इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट है, याद रखना इसको। लेट मी सी इफ आई कैन फाइंड सम स्पेस राइट, चलो इस पे लिखते हैं। ठीक है, इसमें क्या होता है, जैसे इफ यू कैन रिमेंबर देयर इज अ कॉन्सेप्ट कॉल्ड रेडियस ऑफ जायरेशन और रेडियस ऑफ गायरेशन। ठीक है, सो वो क्या होता है, जैसे ICM को अगर मैं MKCM स्क्वायर लिख दूं, मतलब जो भी वैल्यू आ रही है ICM की उसको अगर मैं MKCM स्क्वायर लिख दूं, जैसे कि डिस्क के लिए ICM कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा MR स्क्वायर बाय 2। तो इसको अगर मैं MKCM स्क्वायर लिख दूं तो KCM की वैल्यू आ जाएगी R बाय रूट 2। ओके, दिस इज कॉल्ड द रेडियस ऑफ गायरेशन। तो यहां पे KCM स्क्वायर इसी को रिप्रेजेंट कर रहा है। ठीक है, सो कॉन्सेप्ट ये है कि मैं सीधा कॉन्सेप्ट एक्सप्लेन कर रहा हूं, इंपॉर्टेंट अच्छा कॉन्सेप्ट है। कोई भी एक रैंडम शेप की बॉडी ले लो, जरूरी नहीं डिस्क की हो, कोई सी भी एक रैंडम शेप की बॉडी ले लो। ठीक है, इसका सेंटर ऑफ मास अगर यहां पर है, ठीक है, तो रेडियस ऑफ गायरेशन मान लो जो भी आ रहा है, रेडियस ऑफ गायरेशन जो भी आ रहा है, एक सर्कल बना देते हैं। ठीक है, इसका रेडियस KCM के इक्वल है, तो इस सर्कल के किसी भी पॉइंट से अगर हम एक्सिस पास करवा के इसको छोड़ देते हैं ऑब्जेक्ट को, बता दीजिए, समझ में, सेंटर ऑफ मास है, KCM जो भी न्यूमेरिकल वैल्यू है, ये तो डिस्क का एग्जांपल है, इसके लिए कुछ और होगी, मान लो 5 सेंटीमीटर है, तो 5 सेंटीमीटर का एक सर्कल बना दिया मैंने रेडियस का, इस सर्कल के किसी भी पॉइंट से डिस्क को, इस ऑब्जेक्ट को लटकाओ, उससे जो टाइम पीरियड आएगा वो हर बार सेम आएगा। ठीक है, और ये टाइम पीरियड लीस्ट भी होता है, इससे कम टाइम पीरियड आ ही नहीं सकता। ये बात इस क्वेश्चन में रेलेवेंट नहीं है, लेकिन ये भी एक कॉन्सेप्ट होता है कि अगर हमसे कहा जाए कि ये ऑब्जेक्ट लो, इसको कहीं से भी लटकाओ, ठीक है, गेम ये है
कि जो सबसे कम टाइम पीरियड के ऑसिलेशंस करवा पाएगा वो विनर होगा. तो व्हाट यू शुड डू, यू शुड लुक फॉर केसीएम, यू शुड बी एबल टू फाइंड आउट द वैल्यू ऑफ केसीएम और उतनी दूर से कील पास करवा दो, ठीक है, और फिर ऑब्जेक्ट को ऑसिलेट होने दो, लीस्ट टाइम पीरियड आएगा, कंफर्म बात है, ठीक है. चलो ये तो एक कॉन्सेप्ट हो गया, अगेन अ वेरी ब्यूटीफुल कॉन्सेप्ट, ठीक है. अभी इस क्वेश्चन में क्या रेलेवेंट है उस पर आते हैं. तो इस पर्टिकुलर सर्कल के किसी भी पॉइंट से कील पास करवाएंगे, टाइम पीरियड होगा लीस्ट, ठीक है. लेकिन अगर मान लो हमने इस सर्कल के अंदर एक पॉइंट चूज कर लिया, सपोज मैंने यहां से कील पास करवा दिए, ऑसिलेट होने दे रहे हैं, ये डिस्टेंस मान लेते हैं L1 है, ठीक है. तो यहां से कील पास करवा के जो भी टाइम पीरियड आएगा वो सेम टाइम पीरियड एक और पॉइंट से आ सकता है जो कि सर्कल के बाहर एग्जिस्ट करेगा, ठीक है. मान लेते हैं यहां पे है वो पॉइंट, ये डिस्टेंस L2 मान लेते हैं, L1 L2 का रिलेशन ये है. मतलब अगर सपोज ये डिस्टेंस हमें पता है, KCM हमें पता है, ठीक है, KCM पता है, L1 पता है, तो L2 हम कैलकुलेट कर लेंगे, यानी कि हमें पता है कि इस पॉइंट से तो सस्पेंड नहीं करना, लेकिन सेम टाइम पीरियड चाहिए, तो हम एक डिफरेंट पॉइंट से सस्पेंड करा के भी सेम टाइम पीरियड ला सकते हैं, ठीक है. वेरी इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट. और इनफैक्ट अगर मैं थोड़ा और इलेबोरेट करूं, L1 रेडियस का तुम एक सर्कल बना लो, इस सर्कल के किसी भी पॉइंट से एक्सेस पास करा दो, ठीक उसी तरह से जैसे मैं इस सर्कल से पास कराने की बात कर रहा था, ठीक है, इस सर्कल के किसी भी पॉइंट से एक्सेस पास करा दो. समझ में आ रहा है क्या है, ठीक है. इससे जो टाइम पीरियड आएगा वो सेम टाइम पीरियड लाने के लिए, यू टेल मी, इस सर्कल के किसी भी पॉइंट से हम एक्सेस पास कराते हैं, टाइम पीरियड आता है, तो ये L2 रेडियस का एक सर्कल ड्रॉ कर लो, इसके किसी भी पॉइंट से अगर एक्सेस पास कराएंगे सेम टाइम पीरियड आ जाएगा. सही है, क्लियर है क्या. लेट्स गो बैक टू आवर क्वेश्चन नाउ. अब आते हैं क्वेश्चन पे. क्वेश्चन था एक डिस्क है, यहां पे सस्पेंड कर रखा है, ठीक है, कुछ टाइम पीरियड आया तो L1 R के इक्वल हो गया, KCM था R/√2, तो L2 आएगा KCM स्क्वायर बाय L1, कितना हुआ ये, KCM स्क्वायर बाय L1 हो गया R/2. तो सेंटर से R/2 डिस्टेंस पे अगर एक्सिस पास हो जाए सेम टाइम पीरियड आ जाएगा. सही है, आए समझे, आगे बढ़ते हैं चलो, ठीक है. कुछ प्रॉब्लम्स रह गई है. इस प्रॉब्लम में क्या क्या रखा है, एक इक्वेशन हमें दे दी है, डिस्प्लेसमेंट ऑफ अ पार्टिकल एग्जीक्यूटिंग पीरियडिक मोशन इज गिवन बाय दिस, हमको बताना है कि ये कितने SHM का सुपरपोजिशन है, ठीक है. मतलब ये दो तीन SHM एक साथ हो रहे हैं जिसकी इक्वेशन ये आ रही है, कैसे करेंगे इसके लिए, एक्चुअली ट्रिग्नोमेट्री यूज करेंगे, इजी क्वेश्चन है, ट्रिग्नोमेट्री यूज करेंगे कैसे, आई विल जस्ट शो दैट टू यू, ठीक है. जैसे लेट मी सी द इक्वेशन, यहीं पर कर लेते हैं. इक्वेशन है 4 cos² ये मैं सेम ये इक्वेशन कॉपी कर रहा हूं, T/2, ठीक है. सो फर्स्ट स्टेप में हम क्या करेंगे, 2 cos² थीटा को 1 + cos² थीटा लिख सकते हैं, तो वी आर गोइंग टू डू दैट ओनली, 2, फिर 2 cos² थीटा को 1 + cos² थीटा, यानी कि T हो जाएगा, ठीक है. नेक्स्ट स्टेप में अब हम इसको लिख सकते हैं 2, एक्सपैंड कर रहा हूं मैं, यस, फिर 2 cos t साइन 1000 t, इसको भी एक्सपैंड कर सकते हैं, 2 cos a sin b, ठीक है. ये भी दो टर्म्स में स्प्लिट हो जाएगा, साइन ऑफ a प्लस b प्लस साइन ऑफ a माइनस b, तो कुल मिला के 3 sinusoidal टर्म हो जाएंगी. इसको मैं स्प्लिट कर नहीं रहा हूं, आई एम लीविंग दैट टू यू. 2 cos a sin b को हम स्प्लिट कर सकते हैं साइन a प्लस साइन b में, एक्चुअली साइन a प्लस b प्लस साइन a माइनस b में, ठीक है, वो तुम खुद कर लेना. सो 3 sinusoidal टर्म्स आ जाएंगी, सो दिस इज अ सुपरपोजिशन ऑफ 3 SHMs. यस, टाइम कम है इसलिए मैं थोड़ा स्पीड बढ़ा रहा हूँ अपनी, ठीक है. ये एक्चुअली करा हुआ है यहाँ पर, जस्ट हैव अ लुक, ठीक है. तो अगर दिक्कत आए तो वीडियो को रिप्ले करके ये देख लेना, ठीक है. लेट्स मूव अहेड. इस क्वेश्चन में दे रखा है कि एम्पलीट्यूड ऑफ वाइब्रेशन ऑफ पार्टिकल इज गिवन बाय दिस एंड दिस, ठीक है. ए नॉट ए बी सी आर पॉजिटिव, कंडीशन फॉर सिंगल रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी. देखो सिंगल रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी का क्या होता है, रेजोनेंस पे एम्पलीट्यूड बढ़ जाता है, ठीक है. यहां पे कह रखा है कि सिंगल रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी आनी चाहिए, तो ओमेगा की एक ही वैल्यू आनी चाहिए हमें. मतलब देखो डिनोमिनेटर, एक्चुअली पता है ये वीडियो में शायद विजिबल नहीं है, लेट मी मेक दिस क्लियर,
कि ये जो इक्वेशन लिखी हुई है इसमें यहाँ पे एक ये है, वीडियो में मेरे को जो स्क्रीन पे मुझे दिखाई दे रहा है उसमें ये बहुत क्लियर नहीं है. सो ए नॉट डिवाइड बाय समथिंग, सो रेजोनेंस में एम्पलीट्यूड स्टार्ट्स ग्रोइंग, वो इनफिनिट तक जा सकता है डिपेंडिंग ऑन कंडीशंस. सो इफ दिस डिनोमिनेटर बिकम जीरो देन द एम्पलीट्यूड विल ग्रो टू इनफिनिट. सो डिनोमिनेटर को अगर हम जीरो से इक्वेट करेंगे ओमेगा के क्वाड्रेटिक बनेगी, सो वी कैन हैव टू वैल्यूज ऑफ ओमेगा, बट द क्वेश्चन सेज दैट वी शुड हैव वन सिंगल रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी. वो सिचुएशन कैसे राइज होगी, यू ऑल नो क्वाड्रेटिक सबने पढ़ी हुई है. क्वाड्रेटिक की एक सिंगल रूट आने के लिए डिस्क्रिमिनेंट को जीरो करना होता है, ठीक है, तो डिस्क्रिमिनेंट जीरो हो जाएगा, यू गेट द रिजल्ट. ठीक है, यहाँ पे कॉन्सेप्ट जो याद रखने का है वो ये है कि रेजोनेंस की कंडीशन में एम्पलीट्यूड के इनफिनिट होने के चांसेस होते हैं. ठीक है, सो आ जाएगा डिस्क्रिमिनेंट को जीरो करके, यू गेट द रिजल्ट. ठीक है, ये अगेन कैलकुलेशंस भी करी हुई है, ये तो तुम खुद ही कर लोगे यार, बहुत ईजी है. क्वाड्रेटिक तुमने पता नहीं कितनी बार कर लिया अब तो. ऑलराइट, सो दैट्स ऑल फ्रॉम माय साइड नाउ गाइस. आई होप कि ये वीडियो तुम लोगों का हेल्प करे. इफ यू लाइक दिस वीडियो प्लीज शेयर सब्सक्राइब एंड हिट लाइक बटन. नहीं ये वाला शायद एक्शन गलत हो गया था. सो प्लीज शेयर सब्सक्राइब लाइक दिस बटन. I tried my level best to bring you the most relevant problems and the most revealing ones. So, see you in my next session. Have fun, guys. All the best. Bye-bye.